तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो में कुछ ऐसा होने वाला है जो कि आप उम्मीद भी नहीं किए होंगे। इस वीडियो में एक कुत्ता उतर के ऊपर से इसे कुछ महसूस हुआ है और ये इधर उधर घूम रहा है और इसे तेंदुआ ने पकड़ लिया और ये अचानक ऊपर से कूदा था।